से आप सभी छमा की रसोई में आप सभी लोगों का स्वागत है। सो गाइस, आज चलिए हम सर्दियों के लिए बहुत ही स्पेशल सी आसान सी काढ़े की रेसिपी लेकर के आए हैं, जो आप लोग बड़ी आसानी से बना करके रेडी कर सकते हो। सर्दियों में तो सर्दी जुकाम खांसी से सब लोग बहुत ही परेशान रहते हैं, तो ये काढ़ा बहुत ही आसान तरीके से आप बना करके तैयार कर सकते हो और छोटों से लेकर के बड़ों तक के लिए फ़ायदेमंद ये काढ़ा है। आसान तरीके से आप बनाओगे इसको और बहुत ही जल्दी ये फ़ायदा भी करता है। तो चलिए गाइस, काढ़ा बनाने के लिए हमने यहाँ पर कुछ सामान लेकर के रखा है, जो आप ये देख सकते हो। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर 1 गिलास पानी लेकर के रखा है फ्रेश। तो काढ़ा बनाने के लिए पानी की ज़रूरत पड़ेगी। और गाइस, यहाँ पर हमने एक छोटी चम्मच के अकॉर्डिंग ये ली है मैंने अजवाइन, फ्रेश अजवाइन है। इसको अच्छे से हमने साफ़ करके रखा है। और गाइस, यहाँ पर हमने गुड़ लिया है। गुड़ हम इसलिए डालेंगे यहाँ पर काढ़े पे, काढ़े का स्वाद अच्छा लगे, थोड़ा मीठा लगे, क्योंकि बच्चे हैं ना, तो काढ़ा आड़ा ज़्यादा कम ही पसंद करते हैं, नहीं पीते हैं, इसलिए हम मीठे के लिए गुड़ का यूज करेंगे। और गुड़ भी सर्दियों में बहुत फ़ायदा करता है। और गैस, यहाँ पर हमने 1 छोटी चम्मच के अकॉर्डिंग मेथी दाना लिया है, जो आप ये देख सकते हो। और कुछ मैंने यहाँ पर 7 से 8 काली मिर्च ली हैं, 5 से 6 लौंग ली हैं। तो गैस, काढ़ा बनाने के लिए बस इतने ही सामान की हमको ज़रूरत पड़ेगी और काढ़ा बहुत आसान तरीके से हम बनाएंगे। तो चलिए अब हम चलते हैं गैस की ओर, काढ़ा बनाना करते हैं स्टार्ट। तो गैस, काढ़ा बनाने के लिए मैंने यहाँ पर चाय का हत्था लिया। इसमें हम सबसे पहले जो मैंने 1 गिलास पानी लेकर के रखा था, इसको हम इसमें डाल देते हैं। और पानी जब हमारा अच्छे से खौलने लगेगा, तब हम यहाँ पर एक एक करके चीज़ ऐड करेंगे। तो सबसे पहले हमें काढ़ा बनाने में ध्यान देना है, हमें कौन सी चीज़ सबसे पहले ऐड करनी है। तो हम पानी को अच्छे से गर्म होने देते हैं। पानी जब अच्छे से गर्म हो जाता है, तभी हम यहाँ पर ये सामान एक एक करके ऐड करेंगे। तो गैस, सर्दियों में तो बहुत ही सब लोग परेशान रहते हैं, दवा खा करके बोर हो जाते हैं और जुकाम सही नहीं होता है। तो गैस, ये काढ़ा बहुत ही आसान है बनाना इसको, और ये फ़ायदा भी बहुत जल्दी करता है। और बच्चों से लेकर के बड़े तक इसको पी सकते हैं। और आप इसको बना करके 1-2 दिन के लिए रख भी सकते हो। और जब इसको पियो तो हल्का सा गुनगुना कर लो, फिर इसको पियो। और पीने के बाद इसके ऊपर पानी आपको नॉर्मल नहीं पीना है थोड़ी देर के लिए। तो पानी अच्छे से गर्म हो चुका है इसका। तो अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, सबसे पहले जो मैंने ये गुड़ लिया है मीठे के लिए, तो हम इसको इस तरीके से फोड़ करके डाल देते हैं पानी पर। और अच्छे से जब गुड़ ये मेल्ट हो जाता है, तब हम यहाँ पर और चीज़ें ऐड करेंगे। तो गुड़ यहाँ पर मेल्ट हो चुका है और पानी भी अच्छे से खौलने लगा है, देख सकते हो। तो अब हम यहाँ पर सबसे पहले क्या करते हैं, सबसे पहले मैं यहाँ पर जो मैंने मेथी दाना लेकर के रखा है 1 छोटी चम्मच के अकॉर्डिंग, तो हम इसको यहाँ पर ऐड कर देते हैं। और 1 मिनट के लिए हम इसको बराबर पकने देंगे पानी में, कि इसका अच्छे से रंगन निकल आए। तो आसान तरीके से ये घरेलू नुस्खा है काढ़े का, सर्दी जुकाम में बहुत ही फ़ायदा करता है। तो इसी तरीके से हम पानी को बराबर पकने देंगे मेथी दाने के साथ। तो गैस, ये काढ़ा आसान तरीके से आप लोग बना करके तैयार कर सकते हो और बहुत ही फ़ायदा करता है। तो ये पानी अच्छे से खौलने लगा है। तो यहाँ पर अभी हम इसको बराबर 2 मिनट तक पकने देंगे मेथी दाने को पानी के साथ। सो गाइस, बहुत आसान तरीके से आप बना सकते हो ये काढ़ा। सो गाइस, यहाँ पर अब 2 मिनट हो चुके हैं। तो अब हमको क्या करना है, अब मैंने जो ये लौंग और काली मिर्च ली थी, इसको हम यहाँ पर ऐड कर देते हैं और 1 चम्मच से अच्छे से चला देंगे इसको इस तरीके से। और हमेशा आप जब काढ़ा बनाएं तो पानी की क्वांटिटी और ये जो खड़े मसाले हमने कुछ लिए हैं, उसी हिसाब से आपको ऐड करना। मैंने यहाँ पर 1 गिलास काढ़ा बनाया है, तो उसी हिसाब से मैंने यहाँ पर छोटी चम्मच की अकॉर्डिंग 1-1 चम्मच मेथी, अजवाइन और काली मिर्च और लौंग 6-7 ली हैं। तो इसी हिसाब से आप बनाना, और बहुत ही फ़ायदा करता है। और इसका टेस्ट भी नहीं आपको बेकार लगेगा, बच्चे भी आसानी से ये पी लेंगे। यहाँ पर अभी हमने काली मिर्च ऐड कर दी है, मेथी दाना भी ऐड कर दिया है, लौंग भी ऐड कर दिए, और ये सभी चीज़ें अच्छे से यहाँ पर पानी में खौल रही हैं। थोड़ी थोड़ी देर में हमको चम्मच से इस तरीके से इसको पानी को चलाते रहना है, क्योंकि जो मैंने यहाँ पर मेथी और लौंग
अजवाइन यहाँ पर ऐड किया है तो अच्छे से इनका रंगन निकल जाए, इस तरीके से मैं थोड़ी थोड़ी देर में इनको बराबर चलाऊंगी। तो अभी यहाँ पर मुझे 1 मिनट हुआ है, अभी 1 मिनट तक मैं इसको और पकने दूंगी। तो 2 मिनट हो चुके हैं गाइस। यहाँ पर मेथी, लौंग और काली मिर्च पानी के साथ अच्छे से खौलते हुए। तो अब हम क्या करेंगे, अब जो यहाँ पर मैंने अजवाइन ली थी 1 छोटी चम्मच के अकॉर्डिंग, तो अब हम इसको इसमें ऐड कर देते हैं सभी चीज़ों के साथ और अच्छे से पकने देते हैं। तो गैस हमने यहाँ पर 1 गिलास पानी में काढ़ा बनाया था और हमको इसको जब तक पकाना है कि जब तक कि ये पानी आधा ना रह जाए, तब तक हमको इसको बराबर ही पकाते रहना है। और ये बहुत ही फ़ायदा करेगा काढ़ा, आप अपने बच्चों को ज़रूर ही पिलाइए। तो आप देख सकते हो ये बहुत अच्छी तरीके से पक रहा है। मीडियम ही फ्लेम में मैं इसको अच्छे से पका रही हूँ। तो बराबर हम इसको थोड़ी थोड़ी देर में इस तरीके से चम्मच की मदद से इसको चलाते रहेंगे, क्योंकि जो इसमें अच्छे से कलर सभी चीज़ों का अच्छे से आ जाए, इसलिए हम इसको बराबर चलाते रहेंगे। और मीडियम लो फ्लेम पर हमको ये काढ़े को पकाना है, क्योंकि पानी जल्दी नहीं इसका ख़त्म हो जाए, इसलिए हमको गैस का फ्लेम मीडियम ही रखना है, क्योंकि सभी चीज़ों का अच्छे से अर्क उतर जाए इसमें, इसलिए हमको मीडियम ही फ्लेम पर काढ़े को बनाना है गाइस। इसी तरीके से हम इसको बराबर चलाते रहेंगे। और इसको आप स्टोर करके 2-3 दिन तक रख सकते हो। जब भी आप इसको पियो, बस खाना खाने के बाद, जब आप रात में खाना खा लो, उसके बाद आप इसको 1 चम्मच बच्चों के लिए और बड़ों के लिए 2 चम्मच पी सकते हो। और इसके ऊपर आपको पानी बिल्कुल भी नहीं पीना है, नहीं तो ये फ़ायदा नहीं करेगा। लेकिन गैस आप जब भी इसको बना करके पियोगे सर्दी जुकाम में, तो आपको पहले ही दिन से राहत समझ में आएगी। और इस काढ़े को आप 3-4 दिन लगातार पी लोगे खाना के बाद, तो आपको बहुत ही आराम मिलेगा सर्दी जुकाम से। तो इसी तरीके से अभी हम इसको और पकने देते हैं। तो गैस यहाँ पर 5 मिनट हो चुके हैं, सभी चीज़ें अच्छे से पक चुकी हैं और इनका कलर भी निकल आया है। तो काढ़ा बन करके एकदम से है रेडी, पानी आधा बचा है। तो अब हम इसको छानेंगे, अब हम काढ़े को छानेंगे। तो काढ़ा बन करके एकदम से रेडी है। आप देख सकते हो मैंने 1 गिलास पानी लिया था और इसको पकाने में ये आधा पानी खत्म हो चुका है, आधा बचा है। तो काढ़ा एकदम से परफेक्ट बन करके तैयार है। इसी क्वांटिटी में आपको बना करके रेडी रखना है। पानी 1 गिलास लेना है और जब पानी आधा छनक जाए तभी काढ़ा बनेगा, तभी इसका कलर अच्छे से आएगा सभी चीज़ों का। तो आप देख सकते हो मैंने यहाँ पर एक छोटी सी बॉल ली है। आप बच्चों के लिए रात में 1 चम्मच दे सकते हो और बड़ों के लिए 2 छोटी चम्मच के अकॉर्डिंग आप दे सकते हो। इससे बहुत ही जल्दी सर्दी जुकाम में राहत मिलती है और बहुत ये फ़ायदा करता है। बच्चे भी बड़ी आसानी से इस काढ़े को पी लेंगे, क्योंकि मैंने यहाँ पर इसमें गुड़ डाला है। गुड़ फ़ायदा भी करता है और मीठा होगा, तो इसलिए बच्चे भी पी सकते हैं आराम से। तो गाइस प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करिए रेसिपी पसंद आने पर, और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।